रायगड मध्ये दोन दिवसांपासून सुरू असलेल्या मुसळधार पावसाचा फटका कोकरोली पनवेल मध्येही दिसला येथे मुसळधार पावसामुळे ओव्हरफ्लो झालेल्या नाल्या दरहम टाउनशिप ची कंपाऊंड वॉल वाहून गेली सुदैवाने कोणतीही जीवितहानी झाली नाही मात्र अपघातानंतर पुराचा धोका होण्याची भीती रहिवाशांमध्ये आहे सकाळी साधारणतः सहा साडेसहा वाजता सोसायटीमध्ये एक मोठा आवाज आला हे आर्यन स्ट्रक्चर लिमिटेड एक फार मोठं नाव आहे मुंबई नवी मुंबई उद्योग क्षेत्रामध्ये बांधकाम क्षेत्रामध्ये आर्यन स्ट्रक्चर लिमिटेड एक फार मोठं नाव आहे आणि त्यांची ही पाचशे सदनिकांची ही एक सोसायटी आहे गृहसंस्था आहे आणि इथे माझ्यासारखे जवळपास अजून पाचशे ओनर इथे राहतात आणि आज सकाळी अचानक आमच्या सोसायटीच्या क्लब हाऊसच्या बाजूची जी भिंत आहे त्याच्या पाठीमागे गाडी त्या नदी म्हणून आहे त्या नदीचा प्रवाह अतिप्रवाहाने ही भिंत पूर्णपणे तुटली आणि सुदैवाने त्याच्यामध्ये कुठलीही जीवितहानी झाली नाही पण त्या घटनेनंतर या बाउंड्री वॉलच्या जवळपास असलेले तिन्ही सदनिका आम्ही इमिडिएटली आम्ही स्वयंसेवकांनी सगळ्या लोकांना घरातून बाहेर काढलं आणि त्यांना पूर्णपणे आम्ही दागदूक होती की अजून काय होईल अजून लोकांना किती त्रास होईल आणि आता म्हणजे काय होईल ते माहीत नाही पाण्याचा प्रभाव वाढत होता सुदैवाने आता थोडस पाणी कमी झालेलं आहे पण आमची एक दहा वर्ष झाली या सोसायटीला आमची या फक्त आर्यन स्ट्रक्चरकडे एवढीच विनंती आहे की त्यांनी आम्हाला असं रस्त्यावर सोडायला कामा नये कारण प्रत्येक परिवार इथला चिंतित आहे की अजून रात्री पाऊस होईल तर काय होईल प्रत्येकाला काळजी आहे हमारी फैमिली यहाँ पे रहती है बच्चे हैं खेलने जाते हैं पूरी वॉल टूट चुकी है पानी ऊपर की तरफ आ रहा है जो कि बहुत खतरे से भरा है सो हमारा यही रिक्वेस्ट है कि उसके ऊपर ध्यान दिया जाए आज जो कंपाउंड गिरे हुए पूरे मतलब करीबन 20 से 25 मीटर कंपाउंड गिर चुके हैं और आज इसके ज्यादा अगर बारिश होगी उसके बाद भी और भी हादसे हो सकते हैं उससे क्या चाहती है आप हम बिल्डर से यही चाहते हैं कि वो उसके ऊपर ध्यान दे ए उसका एक सौ तीन पचीस तीन सौ मीटर मतलब नदी के पास ही आपका घर नदी के पास ही मिनिमम चालीस से पचास मीटर की दूरी पर है उतना भी नहीं होगा सर ठीक है चालीस से पचास मीटर की दूरी पकड़ देखिए अगर आज आपके आपने देखा की हादसे हुए यहाँ पर तो आप क्या चाहते है मैं तो यही रिक्वेस्ट करूँगा अरियंत स्ट्रक्चर से कि ये जो घटना घटी है ये हमारे कोई एक आम आदमी के लिए पॉसिबल नहीं है इसको रिपेयर करना इवन पूरी सोसाइटी के लिए भी नहीं है तो मैं इतनी बड़ी ग्रुप और इतने झाचर जी जो उनके ओनर हैं उनसे मैं एक ही रिक्वेस्ट करूंगा कि आप थोड़ी सी सहायता कीजिए सारे लोगों के लिए ताकि हमारी सोसाइटी बच जाए सारे लोगों ने अपनी पूरी जीवन की कमाई यहाँ पे लगाई हुई है और आज सवेरे से सब सारे लोग बच्चे बुजुर्ग औरतें सारे लोग काफ़ी डरे हुए हैं कि कल क्या होगा किसी को मालूम नहीं है और हर घंटे का ये डिस्कशन चालू है कि कल क्या होगा जैसे जैसे बारिश बढ़ रही है कम हो रही है तो सारे लोगों की चिंता काफी हद तक ऊपर नीचे हो रहा है तो आप मेरा मतलब हाथ जोड़ के बिनती निवेदन है कि आप जल्द से जल्द इसके ऊपर एक्शन ले और हम सारे लोगों को इसमें से थोड़ा सा रिलीफ दीजिए क्योंकि आप जो चीज़ कर सकते हो हमारी सोसाइटी उसके लिए आपके लिए आभारी रहेगी जैसे सभी लोग जानते हैं सभी लोग कह भी रहे हैं कि नामचीन बिल्डर हैं अगर आपने जैसे वो हादसा आज हुआ है अगर कहने के बाद अगर उनसे आपको कुछ मदद नहीं मिलती है तो आगे, आगे आप क्या करें आगे तो फिर हमें पूरी जो सोसाइटी हमारी पाँच सौ फैमिली की हम लोग को बैठ के फिर डिस्कस करना पड़ेगा कि आगे हमको कैसा कानूनी कार्रवाई स्टेप लेना पड़ेगा क्योंकि आज बहुत सारे लोगों का ऐसा भी हो सकता था कि बहुत सारे लोग जान भी गवा सकते थे आज की जो का घटना हुई है तो ये अच्छा हुआ कि ऊपर वाले का शुक्र है भगवान का देने का हमारा कुछ तो हुआ नहीं है किसी को भी और ना हो बट हमारा रिक्वेस्ट है ये बिल्डर से कि ये जो घटना आज घटी है इससे हमको तुरंत कार्रवाई करके इसका सोल्यूशन लेना चाहिए ताकि ये जल्द से जल्द हम लोग Santi Serepaia.